दोस्तों आज हमारे पास ओमनी आई हुई है। इसका ब्रेक का काम करना है और पॉपुलर सॉफ्ट बेयरिंग। निकालो ड्राम को, देखते हैं ब्रेक का कंडीशन काफ़ी बुरा है। इसका ब्रेक शू नया डालना होगा। चलो ब्रेक शू नीचे, ब्रेक शू खोला, पॉपुलर सॉफ्ट खोला जा रहा है। इधर वाला घर खुलने में है। उधर का ब्रेक शू देखते हैं। इधर का भी काफ़ी बुरा हाल है। ब्रेक शू सेट में ही चेंज हो जाएगा। चलो ब्रेक शू खोल के निकाल दो पूरा, और वहाँ पर ही बढ़िया से धो दा दो, साफ करो। ठीक है, नया ब्रेक शू फिर आपको दिखाते हैं। ये हॉर्न मंगाया है मिंडा का ओरिजिनल है। 320 रुपया का है। इसका हॉर्न भी ख़राब है। ये ब्रेक शू और ये है गोगो कंपनी का ओरिजिनल क्रॉस बेयरिंग। गोगो कंपनी का ओरिजिनल है। ठीक है, 455 रुपया का है एक। ये तीनों सामान आप लगाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये है इसका पुराना क्रॉस बेयरिंग जो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गया है। इधर का ज़्यादा है ख़राब। ठीक है, फिटिंग करते हैं। ये देखिए, ये नया है और ये पुराना है। बेयरिंग एक भी नहीं है, पूरा ख़त्म हो गया है। ये ऐसे ही निकल गया सारा, जबकि इसको ऐसे करने से भी नहीं निकलता है। इसका बेयरिंग देखिए। ठीक है, बाकी लगाने के बाद दिखाते हैं। ये व्हील सिलेंडर पूरा जाम था, इसलिए इसको चेंज कर दे रहे हैं। पूरा सीज किया हुआ था। नया व्हील सिलेंडर KBX का लगेगा। बारिश भी हल्का हल्का पड़ रहा है। खोल लेते हैं। काफ़ी गंदा ब्रेक वायल है, ब्रेक वायल भी चेंज कर देंगे। ये लग गया नया व्हील सिलेंडर, जो फ्री है पूरा। फिटिंग चालू है, नया ब्रेक शू लग रहा है।